कक्षा 2 की अंग्रेजी पुस्तक मृदंग NCERT की यूनिट 4 चैप्टर 3 की कविता द क्रो कौवा हमें ये सिखाती है कि हम जैसे हैं वैसे ही सुंदर हैं। यह एक ऐसे कौवे की कहानी है जो दूसरों की नकल मोर के पंख लगाकर करके सुंदर बनना चाहता है, लेकिन अंत में समझता है कि उसका प्राकृतिक रूप ही सबसे अच्छा है। इस वीडियो में कक्षा 2 की कविता द क्रो की कविता का पाठ और व्यायाम देखें। कविता का अंग्रेजी और हिंदी अर्थ द क्रो। There once was a crow, एक बार एक कौवा था। He was black as you know, वह काला था जैसा कि आप जानते हैं। How to be beautiful, he wanted to know, सुंदर कैसे बने, वह जानना चाहता था। Colorful feathers, he wanted to grow, वह रंगीन पंख उगाना चाहता था। He found a peacock feather, उसे एक मोर का पंख मिला। He stuck it in his tail, उसने इसे अपनी पूंछ में लगा लिया। Then he found another, फिर उसे दूसरा मिला। And stuck it in his wing, और उसने इसे अपने पंख में लगा लिया। He stuck one on his head, उसने एक अपने सिर पर लगा लिया। He danced and said, वह नाचा और कहा, I am now beautiful, अब मैं सुंदर हूँ। The other crows laughed at him, दूसरे कौवों ने उस पर हंसा। Oh, what a fool you are, ओह, तुम कितने मूर्ख हो। You are beautiful in black, तुम काले रंग में ही सुंदर हो। We love you for what you are, हम तुमसे वैसे ही प्यार करते हैं जैसे तुम हो। Synonyms, समानार्थी शब्द, The Crow Poem। Crow, raven, कौवा। Beautiful, pretty, lovely, attractive, सुंदर। Tail, tail end, पूंछ। Feather, quill, plume, पंख, पंखड़ी। Stuck, attached, fastened, चिपकाया, लगाया। Laughed, giggled, chuckled, हंसे। और fool, idiot, silly, मूर्ख। Usage examples, वाक्य प्रयोग। 1. Crow, the crow is sitting on the tree, कौवा पेड़ पर बैठा है। 2. Beautiful, the flower is very beautiful, फूल बहुत सुंदर है। 3. Feather, the peacock has colorful feathers, मोर के पंख रंगीन होते हैं। 4. Laugh, do not laugh at others, दूसरों पर मत हंसो। और 5. Black, the crow is black, कौवा काला है। मुख्य संदेश, प्रकृति ने हमें जैसा बनाया है, हमें उसमें ही खुश रहना चाहिए। किसी की नकल करने से हम सुंदर या बेहतर नहीं बनते।